हज़रत इमाम मुशफ़री रमत ने सकाफ़त से नकल किया है हम लोग तीन आदमी एक साथ यमन जा रहे थे हमारा एक साथी जो कोफ़ी था वो हज़रत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह और हजरत उमर रजी अल्लाह तह की शान में बदजुबानी कर रहा था हम लोग उसको बार बार मना करते थे मगर वो अपनी सरकत से बाज नहीं आता था जब हम लोग यमन के करीब पहुँच गए और हमने उसे नमाज फजर के लिए जगाया तो वो कहने लगा कि मैंने अभी ये ख्वाब देखा है कि रसूल अल्लाह वसल्लम मेरे सरहाने तशरीफ़ फरमा हुए और मुझसे फ़रमाया कि ए फासी खुदा ताला ने तुम्हें जलीलो ख़्वार फरमा दिया और तू उसी मंजिल में मशक हो जाएगा उसके बाद फ़ौर ही उसके दोनों पाँव बंदर जैसे हो गए और थोड़ी देर में ही उसकी सूरत भी बिल्कुल बंदर जैसी हो गई हम लोगों ने नमाज फ़जर के बाद उसको पकड़ ऊँट के पलान के ऊपर रस्सियों से जिगड़ कर बांध दिया और वहाँ से रवाना हुए गरूब आफ्ताब के वक़्त जब हम एक जंगल में पहुँचे तो चंद बंदर वहाँ जमा थे जब उसने बंदरों के गोल को देखा तो रस्सी तोड़वा कर ये ऊँट की पलान से कूद पड़ा और बंदरों के गोल में शामिल हो गया हम लोग हैरान होकर वहाँ थोड़ी देर तक ठहर गए ताकि हम देख सकें कि बंदरों का गोल उसके साथ किस तरह पेश आता है तो हमने देखा कि यह बंदरों के पास बैठा हुआ हम लोगों की तरफ बड़ी हसरत से देख रहा था और उसकी आँखों से आंसू जारी थे खड़ी भर के बाद जब बंदर वहाँ से दूसरी तरफ जाने लगे तो ये भी उन बंदरों के साथ चला गया इसी तरह हजरत इमाम मुस्तफ़री रहमत ने एक मरद साले से नकल किया है कि कुफे का एक शख्स जो हजरत अबू बकर और हजरत उमर रजी अल्लाह तह को भला कहा करता था हर चंद हम लोगों ने उसको मना किया मगर वो अपनी जिद पर अड़ा रहा तंग आकर हमने उसको कह दिया कि तुम हमारे काफले से अलग होकर सफर करो चुनाचे वो हम लोगों से अलग हो गया जब हम लोग मंजिल मकसूद पर पहुंच गए और काम पूरा करके वतन की वापसी का इरादा किया तो उस शख्स का गुलाम हम लोगों से मिला जब हमने उससे पूछा कि तुम्हारा मोला हमारे काफले के साथ वतन जाने का इरादा रखता है ये सुनकर गुलाम ने कहा कि मेरे मोला का हाल तो बहुत ही बुरा है ज़रा आप लोग मेरे साथ चलकर उसका हाल देख लीजिए ग़ुलाम हम लोगों को साथ लेकर एक मकान में पहुंचा। वो शख्स उदास होकर हम लोगों से कहने लगा के मुझ पर बहुत बड़ी आफत पड़ गई फिर उसने अपनी आस्तीन से अपने दोनों हाथ निकाल कर उन्हें दिखाए तो ये लोग देख कर हैरान रह गए कि उसके दोनों हाथ खंजीर के हाथों की तरह हो गए थे आखिर हम लोगों ने उस पर तरस खाकर अपने काफले में शामिल कर लिया लेकिन दौरान सफ़र एक जगह चंद खजीरों का एक झुंड नज़र आया और ये शख्स बिल्कुल ही नागहाँ मसक होकर आदमी से खंजीर बन गया और तंजीरों के साथ मिलकर दौड़ने भागने लगा मजबूरन हम लोग उसके ग़ुलाम और सामान को कोफा तक लाए इसी तरह हज़रत इमाम मुस्फ़री रहमत एक बुज़ुर्ग से नकल फरमाते हैं कि मैंने मुलक शाम में एक ऐसे इमाम के पीछे नमाज अदा की जिसने नमाज़ के बाद हजरत अबू बकर और हज़रत उमर रजील के हक़ में बद की जब दूसरे साल में इसी मस्जिद में नमाज़ पढ़ी तो नमाज़ के बाद इमाम ने हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर रजी अल्लाह तक के हक़ में बेहतरीन दुआ मांगी मैंने मसीलों से पूछा कि तुम्हारे पुराने इमाम का क्या हुआ तो लोगों ने कहा कि आप हमारे साथ चल कर देख लीजिए मैं उन लोगों के साथ जब एक मकान में पहुंचा, तो ये देख कर मुझको बड़ी इबरत हुई कि एक कुत्ता बैठा हुआ है और उसकी दोनों आँखों से आंसू जारी हैं मैंने उससे कहा कि तुम वही इमाम हो जो हजरत शन के लिए बद किया करते थे तो उसने सर हिलाकर जवाब दिया कि हाँ क्या शान है, हैं शह कराम की बिलखसूस यार गार रसूल हजरत अमीरुल अमीरमिन अबू बकर रजी अल्लाह तह की क्या खूब कहा है किसी मद्दा सहाबा ने बीच में शमा थी और चारों तरफ परवाने हर कोई उसके लिए जान जलाने वाला दावा उल्फत अहमद तो सभी करते हैं कोई निकले तो ज़रा रंज उठाने वाला काम उल्फत के थे वो जिनको सहाबा ने किया क्या नहीं याद तुम्हें ग़ार में जाने वाला किसी काम के अंजाम और मुस्तबिल के हालात को जान लेना हर शख्स जानता है कि यकीनन ये गैप का इलम है मोमिनीन हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तह की मस्कूरा वाला करामात से रोज़ रोशन की तरह ज़ाहिर हो जाता है कि अमीरुल मोमिनीन को अल्लाह ताला ने कश अल्हाम के तौर पर उन गैबों का इलम अता फ़रमाया था इंसाफ़ कीजिए कि जब खलीफा पैगम्बर को अल्लाह ताला ने इल्हाम और कशफ के ज़रिए इल्मे गैब की करामत अता फरमाई तो क्या उसने पैगम्बर सल्हसम को अपनी मुक़दस वही के जरिए गैब का मुआजा नाअा फरमाया होगा क्या अल्लाह ताला को इल्म गैब बताने की कुदरत नहीं या नाऊज बिल्ला नबी सलातो सलाम में इम गैब हासिल करने की सलाहियत नहीं बताइए दुनिया में कौन ऐसा अहमक है जो अल्लाह की कुदरत और उसके नबी की सलाहियत से इनकार कर सकता है जब खुदा की कुदरत मुसलम और नबी की सलाहियत मुसलम है तो फिर भला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्मे गैप का इनकार किस तरह मुमकिन हो सकता है